ला चाचा उठाओ बाल्टिया। खींचो उस्ताद जल्दी गढ़ू है। उठाओ उस्ताद। अरे देख फसाई के बाऊ इतना जल्दी हमरे लगा थी। अरे खसिया नहीं रुका था। नहीं रुका था, पता नहीं कौन खांसी हो तू है दवाई ले ले। अरे वहाँ कहाँ गए बाऊ? अब्बा तो गिरे रहे। अरे यार तो कौन खांसी में 3-4 दिन से सही नहीं हुआ था। और क्या लावे बताओ। अरे अरे अगेन जल्दी आ। अरे दादा अरे उतार, वहाँ कहाँ फंस गए बाऊ? उतार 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 उतार। अरे उस्ताद पूरी तरह फंस गए। अरे उतर बहुत और कमन खांसी हुआ है। अरे उस्ताद दब गए बीचों बीच। अरे तब उतरना काहे लगा है? चल यहाँ है उस्ताद। अरे वहाँ कहाँ चला गया बाऊ? रुक जा, वहीं रहे। पकड़ो। उतर उतर। कहाँ गए बाऊ? अरे हम ऊपरा बलाए का अपना नीचवा भागी गए। अरे कहाँ गए? वहाँ चढ़ गए यार। उतर बाऊ, उतरी। खतरा बाहर घुसर जाइए अब। अच्छा तो तू कैसे उतर बे? अरे दादा उतर उतर, हाँ उतर उतर, छोड़। अरे बाप हो गाड़ी में चोटाई गई। चलो चलो तुम यार, हम यही बाहर मत छोड़ी आई। कहाँ गए हो चाचा? चाचा चाचा अरे अरे गए नीचे वहाँ कहाँ कर रखो यार तू? अरे बाप हो। अरे वहाँ कहाँ चबदा हो? छोड़ो यार, छोड़ो। अरे माफ कर चाची, माफ कर दो, माफ कर दो चाची। चलो यार तू भाग लियो भाग लियो। अरे तुम्हें कौन जरूरी हो ऊपर आ जाए के? अरे हम जानत रहेंगे। अरे जानन नहीं रहो, 76 लगाई दे तो गड़िया फाड़ जाए, पूरा जिंदगी जलिए मैं। भाग चल भाग चल।